बंदर गुस्से में एक अंडा ऊंचे पुल से नीचे फेंक देता है। अंडा गिरते गिरते लुढ़कता है और एक सांप वाले तालाब के किनारे जा रुकता है। सांप उस अंडे को खाने ही वाला होता है। तभी आसमान से एक तोता उड़कर आता है और सांप से वह अंडा छीन ले जाता है। तोता दया दिखाता है और उस अंडे को अपने घोंसले में ले जाकर रख देता है, जहाँ उसका अपना एक अंडा भी पहले से होता है। तोता पूरी लगन से दोनों अंडों का ख्याल रखता है। समय बीतता है। तोते के अंडे से एक छोटा तोते का बच्चा निकल आता है, लेकिन दूसरा अंडा वैसा ही पड़ा रहता है। तोता बहुत परेशान हो जाता है। फिर एक दिन वह अंडा भी फूट जाता है और उसमें से एक चमकता हुआ सुनहरा बेबी मोर निकलता है। तोता बहुत खुश होता है और उसे भी अपने बच्चे की तरह प्यार करता है। लेकिन अचानक तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने एक भी लाइक